I am unboxing my new smartwatch, Boat Script smartwatch. So let's open it. Oh, this is too good. This is too good. See? Wow. Smartwatch. Oh, there are some calls. लेकिन इन सबको फ़ोन से कनेक्ट करना पड़ेगा. तो नेक्स्ट है एक्टिविटीज़. यहाँ पे कोई भी एक्टिविटीज़ के लिए कर सकते हैं हम लोग. 3 2 1 होगा, उसके बाद ये ऐसे ओपन हो जाएगा. और नेक्स्ट क्या है, एक्टिविटी रिवॉर्ड्स हैं. ये तो हार्ट रेट SP02 मतलब ऑक्सीजन के लिए. ये दिखाता है कि हम लोग ने इसको पहन के कितने देर तक सोया है इसको पहन के. तो ये दिखाता है. ब्रीथ एक्सरसाइज है इसमें, नोटिफिकेशंस हैं, स्टॉप वॉच है, टाइमर है, अलार्म है, फ्लैश लाइट है, और एक मिनट कैमरा कंट्रोल है. लेकिन ये पता नहीं, शायद ये काम नहीं करता होगा. इसके पीछे है तो, लेकिन देखते हैं. अरे ये क्या होगा. अच्छा वो यहाँ पे म्यूज़िक कंट्रोल है. हम लोग इसको वो फ़ोन से कनेक्ट करके म्यूज़िक बजा सकते हैं. ये फाइंड फ़ोन है जिससे भी कनेक्ट रहेगा. पे क्लिक करेंगे तो वो बजने लगेगा और उसका लाइट चालू बंद होने लगेगी. और ये सेटिंग्स है सब. और ये वॉइस असिस्टेंट है. इसको भी फ़ोन से कनेक्ट करके हम लोग कर सकते हैं, कुछ भी पूछ सकते हैं. ये गेम्स हैं. और ये और ट्राई पता नहीं है क्या. अरे और ये इसका पता नहीं क्या है ये. अरे यार दब क्यों नहीं रहा ये. और ये भाई इसको भी कनेक्ट करना पड़ता है. लगभग इसको कनेक्ट करना रहेगा. बस हम लोग को जाना है ब्लूटूथ में और वहाँ से हम लोग को करने लगना है. तो ये स्मार्ट वॉच को साइड में रखते हैं. और ये क्या है.